नमस्कार, मैं रुक्मणी और स्वागत है आपका खबर आसनसोल में। स्पॉन्सर्ड बाय वाला हमजा कलेक्शन अपने ग्राहकों के लिए लेकर आ गया है कंप्लीट हो गया है स्पर्स फर्टिलिटी एंड वुमेन्स केयर। यहाँ महिला की कर रहे हैं खोज तो ओरिएंट स्टील इंडस्ट्रीज अपनी तो आसनसोल में पहली बार आपके लिए शियोना ट्रेडिंग एकेडमी लेकर आए एक्सक्लूसिव शोरूम सुप्रीम गारमेंट अब आसनसोल में सपनों का घर डेकोर वॉलपेपर एंड इंटीरियर डेकोरेशन के संग तो मोबाइल हॉस्पिटल है शिल्पांचल वासियों की पसंदीदा स्टोर है पायल मल्टीप्लाजा की जहां ऑफिस स्पेस और शॉप्स अवेलेबल। ऐसी करेंगे खबरों की शुरुआत। आज है 14 फरवरी यानी कि वैलेंटाइंस डे। आज के दिन हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसे शख्स की कहानी जिन्होंने अपनी प्रेमिका के लिए लिख डाला 327 फीट का प्रेम पत्र। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, 327 फीट का प्रेम पत्र। इनका नाम है अनुपम घोषाल, उम्र 48 वर्ष। अनुपम घोषाल ने बताया कि लगभग 28 वर्ष पहले उनको प्रोमिता नाम की एक लड़की से प्यार हो गया था जो उनकी पड़ोसी थी। करीब 5 सालों तक वे एक दूसरे को पत्र के जरिए अपनी भावनाएं बताया करते थे, लेकिन उनकी प्रेम कहानी अधूरी रह गई। उन्होंने बताया कि उनकी प्रेमिका अपने परिवार के साथ कोलकाता चली गई और उसके बाद उनसे कभी कोई कांटेक्ट हो ना सका। उनकी याद में उन्होंने 327 फीट लंबा प्रेम पत्र लिख डाला। उन्होंने कहा कि यंग जनरेशन को इस पत्र से काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। एक तरफा प्यार होने पर जहां लोग अपराध कर बैठते हैं, यह पत्र उनको सही दिशा प्रदान करेगा। उन्होंने कहा कि इस पत्र को सुरक्षित रखने के लिए उन्होंने कई प्रयास किए, लेकिन वह सफल हो ना सका। इसलिए आज उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से इस खत को प्रिजर्व करके रखने के लिए उचित कदम उठाने का आग्रह किया। देखो, एक्चुअली एक चिट्ठी हमार प्राक्तन प्रेमिका की कॉलेज जीवन पारमिता नामे লেখা, পারমিতাকে উদ্দেশ্য করে লেখা। অ্যাকচুয়ালি এটা মৃত্যুকালীন জবানবন্দি হিসাবে আমি লিখে লিখছিলাম, যদিও শেষ মুহূর্তে এসে আমার মনে হয় যে যখন আমি আবার একটু পড়তে থাকি প্রথম থেকে, তখন মনে হয় যে না, পৃথিবী ছেড়ে চলে যাওয়া অনেক কাপুরুষতা। হ্যাঁ, তো কিছুতেই নতুন কিছু করতে হবে, এই লেখাগুলো যাতে এদেরকে সবাইকে পৌঁছে দিতে পারে। তো তাই করেছিলাম এবং অবশেষে প্রথমে পত্রভারতী, কলকাতার পত্রভারতী প্রকাশনী তোমাকে প্রেম চিঠি বের করে, তার 15 বছর পরে কলকাতার অন্য অন্যতম বড় প্রকাশনী প্রতিভাস এই তোমাকে প্রেমের চিঠি বইটার মানে নতুন সংস্করণ প্রকাশ করে, এবছরই করেছে কলকাতা বইমেলায়। হ্যাঁ, তো আর এটা 327 ফুট লম্বা চিঠি, আমি বামফ্রন্টের আমলে লেখা। বামফ্রন্টকে তখন বামফ্রন্টের মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন বুদ্ধদেব ভট্টাচার্য, তাকে একের বার চিঠি পাঠিয়েছিলাম এটা সংরক্ষণের জন্য। আর কিচ্ছু চাই না, টাকা চাই না, পয়সা চাই না, ধন চাই না, জমি হ্যাঁ কোনো সম্মান চাই না, শুধু এটা সংরক্ষণ করা হোক, নাহলে ইন্দুরে কেটে ফেলছে। হ্যাঁ, একটা বাবা মায়ের যখন একটা ছেলে মারা যায় না, তখন বাবা মা কাঁদে কেন জানেন, তাদের সৃষ্টিটা নষ্ট হয়ে গেল। হ্যাঁ, আর আজকে আমার চোখের সামনে আমি দেখছি আমার ছেলে দুরারোগ্য রোগে আক্রান্ত হয়ে বসে আছে। হ্যাঁ, মানে ইন্দুরে কেটে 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 ওকে শেষ করে দিচ্ছে, কোনো লাইন টাইন কিছু বলা যাবে না। বাকি আমি তখন টুকে রেখেছিলাম বলে বইটা বেরিয়েছে তোমাকে ভেবে চিঠি। এই যে চিঠিটা যে আপনি লিখেছেন, হ্যাঁ, তো এই কত বছরের আপনার এই ভালোবাসা এই চিঠির মধ্যে তুলে ধরা হয়েছে? ভালোবাসা কি দিনকাল সময় মেনে হয়, তবে কয়েক বছর তো বটেই, বেশ কয়েক বছর। কত বছর বয়সে আপনার এই ভালোবাসা
মানে যা হয় কলেজে ওঠার পরে, হ্যাঁ, প্রাক যৌবন যাকে বলা হয় বাংলা ভাষায়। আজকালকার দিনে যে এখন হয়েছে যে মোবাইল আর হোয়াটসঅ্যাপ, হ্যাঁ, তখনকার কিন্তু কিন্তু যে চিঠি এখনও পর্যন্ত যে আপনি এরকমভাবে বাঁচিয়ে রেখেছেন, তো যে নতুন যেসব ছেলেরা এখন এই ভালোবাসা প্রেমে, কালকে তো মানে দেখা যাচ্ছে 14ই ফেব্রুয়ারি, তো এই 14ই ফেব্রুয়ারির দিনকে আপনি কি বার্তা দিতে চাইছেন? দেখুন, নতুন জেনারেশনের কাছে আমার একটাই রিকোয়েস্ট, সেটা হলো যে দেখো ভাই, তোমার কাউকে ভালো লেগেছে খুব ভালো ব্যাপার, হ্যাঁ, কিন্তু তাকে যে তারও একটা স্বাধীনতা আছে, তার একটা ব্যক্তি স্বাধীনতা আছে সংবিধানের আইন অনুযায়ী, তাকে তুমি ওকে ভালোবাসো বলে ওকে ও যে তোমাকেই ভালোবাসবে এর কোনো মানে হয় না। তার জন্য তুমি অ্যাসিড বাল্ব মেরে ওর মুখটাকে নষ্ট করে দেবে যাতে অন্য কেউ পছন্দ না করে, হ্যাঁ, বা ছুরি দিয়ে মার্ডার করবে, এই তো পশ্চিমবঙ্গের তো ঘটনা, হ্যাঁ, কোনো যুবতী রাজি হয়নি প্রেমে, তো যুবককে তার পেটে 30 থেকে কম করে 30 বারেরও বেশি ছুরি চালিয়ে গেছে কন্টিনিউয়াস যতক্ষণ না মেয়েটা শেষ হয়েছে, তা তো ফাঁসিও অর্ডারও হয়ে গেছে এই কোর্টে, মানে নিম্ন আদালতে, এরপরে যাবে কোর্টে, হ্যাঁ, তো এসব করে তো কোনো লাভ নেই। আমার মনে হয় যে ঠিক আছে, তুমি যাকে পেলে না তার জন্য তুমি নিজে এমন একটা জায়গায় নিজেকে তৈরি করো, হ্যাঁ, বা এমন কোনো কাজ করো যখন সে তোমাকে আজ না হোক 10 বছর 20 বছর 30 বছর পরে দেখবে, হুম, তখন সে আফসোস করবে, ইস, কেন ছেলেটা আমাকে এতটাই ভালোবাসতো যে আমার জন্য এত কি ইয়ে করেছে। सरस्वती पूजा के उपलक्ष्य पर कल वार्ड नंबर 77 बर्णपुर नरसिंह बांध इलाके में सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन कर मां सरस्वती पूजा पंडाल का उद्घाटन किया गया। तृणमूल नेता व समाज सेवी रोहित नोनिया मुख्य अतिथि के तौर पर उपस्थित रहे। आपको बता दें कि पिछले 26 सालों से लगातार यहाँ सरस्वती पूजा का आयोजन नव बालिका संघ व टर्निंग पॉइंट अकेडमी की ओर से किया जा रहा है। रोहित नोनिया ने कार्यक्रम की काफी सराहना की और माँ सरस्वती से सभी लोगों को विद्या प्रदान करने की प्रार्थना की। पर यहाँ पे कंपटीशन के लड़के भी आए हुए हैं, उनको कुछ 2-4 शब्द बोल के उनको प्रेरित करें। आज का कार्यक्रम नवबालक संघ बर्नपुर 77 नंबर वार्ड की तरफ से जो आज प्रोग्राम किया गया है माँ सरस्वती पूजा का उपलब्ध में, माँ सरस्वती जो आज का कार्यक्रम किया गया है बहुत ही सराहनीय कार्यक्रम है, जिसमें हमारे बच्चे लोग कल्चर प्रोग्राम भी किए हैं और डोरिंग का प्रोग्राम भी किए हैं। इससे हमारे यहाँ का जो अनिल साहू जी हैं, राहुल साहू जी हैं, राहुल नायक जी हैं, गोलू साहू जी हैं, कुंदन साहू है, सोहन साहू जी हैं, रितु साहू, अनिल साहू जी हैं, सूरज साहू जी हैं, वंश नायक जी हैं और हमारे प्रिंसिपल शिशु निकेतन स्कूल के प्रिंसिपल राजकुमार राय जी हैं। ये 77 नंबर वार्ड और ये पूजा 26 साल हो गया है, ये लोग प्रत्येक साल के भांति इस साल भी पूजा किया है। आने का कभी शुभ अवसर हमको नहीं मिला, लेकिन इस बार माँ सरस्वती का सौभाग्य है हमारे जो क्लब के नव बालक संगी संघ का जो आज क्लब का प्रेसिडेंट सेक्रेटरी मेम्बरगण है जो आज आने का अवसर दिए हमको सौभाग्य प्राप्त हुआ। आके देखें यहाँ का कल्चर, यहाँ का माहौल बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा वातावरण है। माँ सरस्वती से यही प्रार्थना करेंगे, माँ हमारे जितने भी हमारे यहाँ पर स्टूडेंट बच्चा है, हमारे टीचरगण है, इन लोगों को सही मार्ग इसी तरह दिखाते रहे
ताकि हमारे विद्या जरूरी है, सबसे ज़्यादा जरूरी है कि विवेक बुद्धि होना जरूरी है। तो माँ सरस्वती विद्या का ज्ञान है, भंडार है उनके पास। इसी के चलते आज हमारे बरनपुर के जितने भी हमारे क्लब के सभी यंग जनरेशन है, हमारे युवा पीढ़ी को बोलते हैं मेरा तरफ से बहुत बहुत शुभकामना, बहुत बहुत मेरा धन्यवाद। बहुत अच्छा, एकदम दिल में छू गया। मेरा तो लगता है कि मतलब इस प्रोग्राम को अगर यदि यहाँ का लोकल यहाँ का नेतागण अगर यदि थोड़ा सहानुभूति देते, थोड़ा बढ़ावा देते, तो ये लोग आशा करते हैं कि ये लोग आने वाला भविष्य में और भी बड़ा प्रोग्राम कर सकते हैं। लेकिन फिर भी हम लोग जितना संभव होगा आप लोगों के साथ में हम लोग जुड़े हैं और आशा करते हैं कि इससे भी आप लोग बड़ा प्रोग्राम नेक्स्ट साल कीजिए या और भी कोई कल्चर प्रोग्राम कीजिए। हम लोग की तरफ से, पूरा टीम की तरफ से, हमारे कुलटी की तरफ से आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग आप लोग का साथ में। वक्त तो चला है एक छोटे से ब्रेक का। अपने घर के लिए बेटर प्राइस और बेस्ट क्वालिटी फर्नीचर की कर रहे हैं खोज, तो ओरिएंट स्टील इंडस्ट्रीज अ फर्नीचर मैन्युफैक्चरर प्रोवाइड कर रहा है अलमीरा, बेड, डाइनिंग टेबल, सोफा और दूसरे फर्नीचर्स। अट्रैक्टिव डिजाइन वाले फर्नीचर्स जो है टिकाऊदार और आरामदायक, सिर्फ आपके घर के लिए 0% इंटरेस्ट के साथ पाए फाइनेंस फैसिलिटी। नोट करें हमारा एड्रेस, नरसिंह बाग नियर बालाजी धाम, अपर रोड, बर्नपुर। कई सुविधाओं के साथ आने वाले स्मार्टफोन्स की करनी हो खरीदारी, तो मोबाइल हॉस्पिटल है सिल्पांजल वासियों की पसंदीदा स्टोर। ज्यादा एक्सचेंज वैल्यू, जीरो डाउन पेमेंट और 0% इंटरेस्ट के साथ एक्साइटिंग ऑफर्स, वो भी ऑनलाइन से कम प्राइस में। स्मार्टफोन ही नहीं, मोबाइल हॉस्पिटल में मिलेंगे स्मार्ट टीवीज, टैब्स और अदर एक्सेसरी। हमारा एड्रेस है ड्रीम ओएसएस अपार्टमेंट, लोअर चेलीडंगा, आसनसोल। मेंस वियर की एक्सक्लूसिव शोरूम सुप्रीम गारमेंट अब आसनसोल में। मेंस के पसंद का खास ख्याल रखते हुए जीन्स, शर्ट, टी शर्ट, ट्राउजर, जैकेट, ब्लेजर और शूज के अलावा और भी बहुत कुछ सिर्फ सुप्रीम गारमेंट में, जो कि है पॉकेट फ्रेंडली फॉर एवरी मैन। हमारे यहाँ 2500 या 2500 से ऊपर की खरीदारी करने पर आप ले सकते हैं लकी ड्रॉ में हिस्सा, जिसके विजेता को मिलेगा एक चमचमाती हुई स्कूटी। तो आज ही आए हमारे यहाँ। नोट करें हमारा एड्रेस, टीपी मार्केट नियर टेक्नो कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स, आसनसोल। महिलाओं के समस्याओं के समाधान के लिए अब आसनसोल में शुरू हो गया है स्पर्श फर्टिलिटी एंड वुमेन्स केयर। यहाँ महिलाओं की जटिल से जटिल समस्याओं का सटीक इलाज किया जाता है। इसके अलावा विशेषकर इनफर्टिलिटी अर्थात बांझपन का निदान भी किया जाता है। ध्यान रहे हमारे यहाँ अत्याधुनिक तकनीक द्वारा इक्सी करने की भी सुविधा उपलब्ध है। यहाँ ओटी में एचयू व हेपा फिल्टर सिस्टम है, जिससे ओटी का वातावरण स्वच्छ और पोल्यूशन मुक्त रहता है। यूट्रस में मां के गर्भाशय की तरह स्थिति रहती है। इसके अलावा अत्याधुनिक इक्सी मशीन, वर्ल्ड टॉप नॉच लेमिनर फ्लो के साथ बेंच टॉप इंक्यूबेटर, अब मेट्रो सिटी की सुविधा आपको करीब मिलेंगे। इसके अलावा हमारे यहाँ डॉक्टर स्वयं सोनोग्राफी करते हैं और रिपोर्ट तुरंत दिया जाता है। तो महिलाओं की कोई भी समस्या हो उसके लिए संपर्क करें स्पर्श फर्टिलिटी एंड वुमेन्स केयर। हमारा पता है आविष्कार बिल्डिंग, 3rd फ्लोर, जीटी रोड, आसन। अगर आप स्टॉक मार्केट में रखते हैं दिलचस्पी और चाहते हैं मुनाफा कमाना, तो आसनसोल में पहली बार आपके लिए शियोना ट्रेडिंग एकेडमी लेकर आया है 10 दिनों का ट्रेडिंग कोर्स। एडमिशन गोइंग ऑन, तो आज ही संपर्क करें गोदली रोड, आसनसोल। अधिक जानकारी के लिए कॉल करें 9631911369 पर। टारगेट एरिया सेट था, अभी सेट है। कितना का प्रॉफिट चल रहा है? 40-50। आपका कितना का चल रहा सर? ये सर भी ट्रेडर है। 14-12 इनका चल रहा है। 13 26 26 था, अभी 17 चल रहा है। चलो 17 इनका प्रॉफिट कितना चल रहा है? मिली जी का प्रॉफिट। अपने यूनिक कलेक्शन के लिए पूरे सिल्पांचल में जाना जाने वाला हमजा कलेक्शन अपने ग्राहकों के लिए लेकर आ गया है कंप्लीट फैमिली स्टोर, जहां बच्चों से लेकर बड़ों तक के सभी लोगों के लिए है स्टाइलिश, कंफर्टेबल, अट्रैक्टिव एंड क्वालिटी प्रोडक्ट्स, वो भी अफोर्डेबल प्राइस पर। किड्स वेयर, जेंट्स वेयर, लेडीज वेयर, सभी कुछ।
तो शॉपिंग करने जरूर आए हमजा कलेक्शन। नोट करें हमारा पता, ऑपोजिट आसनसोल हेड पोस्ट ऑफिस, जीटी रोड, आसनसोल। कम बजट में बनाएं अपने सपनों का घर, डेकोर वॉलपेपर एंड इंटीरियर डेकोरेशन के संग ऑल टाइप ऑफ फर्नीचर, फॉल सीलिंग, मॉड्यूलर किचन, वैरायटीज ऑफ वॉलपेपर के साथ ही साथ यहां आपको मिलेंगे एक से बढ़कर एक फ्लोरिंग और इंटीरियर डेकोरेशन के सामान। स्टार्टिंग प्राइस ₹500 ओनली। चाहे हो नया घर या फिर लाना चाहते हैं पुराने घर में कुछ नयापन, तो आज ही हमारे यहाँ आए। नोट करें हमारा एड्रेस, जयंती इनक्लेव अपकार गार्डन नियर मीट वेस्ट हॉस्पिटल, जीटी रोड, आसनसोल। कॉन्टैक्ट नंबर 6294940064। अपने बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए अगर आप खोज रहे हैं शॉप्स, तो इससे बड़ा सुनहरा मौका आपको नहीं मिलेगा। जी हां, हम बात कर रहे हैं पायल मल्टी प्लाजा की, जहां ऑफिस स्पेस और शॉप्स अवेलेबल है, वो भी सिर्फ ₹11,000 स्टार्टिंग प्राइस के साथ। आसनसोल रेलवे स्टेशन के करीब स्थित पायल मल्टी प्लाजा में कई फैसिलिटीज अवेलेबल है, जैसे पार्किंग स्पेस, सिक्योर एनवायरनमेंट विद सेफ्टी फीचर्स, पावर बैकअप, वाटर स्टोरेज और भी बहुत कुछ। आने वाले समय में इस एरिया में होने वाले डेवलपमेंट का यह होगा एक अहम हिस्सा, तो देर किस बात की, आज ही बुकिंग करें और अपने बिजनेस को दे एक नई उड़ान। हमारा एड्रेस है नियर आसनसोल रेलवे स्टेशन, पायल मल्टी प्लाजा, आसनसोल। संदेश खाली घटना के खिलाफ माकपा के बाद कल भाजपाइयों की ओर से पद सभा का आयोजन कर विरोध प्रदर्शन किया गया। वार्ड नंबर 85 में यह पद सभा का आयोजन किया गया, जहां संदेश खाली मामले की कड़ी निंदा की गई और राज्य सरकार पर जमकर हमला बोला गया। काकुली दास, मदन चौबे, पार्थोसारथी दास, चंदन गांधी खास तौर से इस पद सभा में उपस्थित थे। ভাই যারা আছো তোদের তাদের প্রত্যেকের কাছে একটা অনুরোধ, আজকের এই সন্দেশখালি কেন হলো, আজকে আমাদের ঘরের মা বোনদের কেন হলো এরকম ঘটনা, আজকে সাত দিন, সাত তারিখ থেকে আজকে ১৩ তারিখ আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মমতা ব্যানার্জি তিনি একটাই স্লোগান দিয়েছিলেন, মা মাটি মানুষের সরকার, এবং এই স্লোগানের উপরে দাঁড়িয়ে উনি আজকে নবান্নে যেখানে বসে আছেন সেখানে বসেছিলেন শুধু একটা স্লোগানকে সবার সামনে তুলে ধরে, মা মাটি মানুষের সরকার, বদলা নয় বদল চাই। কিন্তু সেই মুখ্যমন্ত্রী আজকে মানুষ এবং মমতাময়ী মা হওয়া সত্ত্বেও একটা বিবৃতিও দেননি যে সন্দেশ খালিতে যেটা হয়েছে আমার মা বোনের সঙ্গে সেটা অন্যায় হয়েছে, যারা এরকম ধরনের ঘটনা করেছেন, যারা জড়িত আছেন তাদেরকে নিশ্চয়ই আমরা খুঁজে বার করব এবং শাস্তি দেব। এই কথা বলার জন্য ওনার মুখ থেকে একটা সেকেন্ডের জন্য কোনো জনসভায় আমরা কোনো বিবৃতি শুনতে পাইনি, কোনো নিউজ চ্যানেল এটা এখনো পর্যন্ত দেখায়নি, অথচ আরামবাগের জনসভায় আমাদের মাননীয় মহিলা মুখ্যমন্ত্রী মমতা ব্যানার্জি তিনি কালকেও বলছেন, আজকেও বলছেন, খেলা হবে তো। তাহলে আপনারা ভেবে দেখুন, আপনারা যারা এখনো নাকি এই তৃণমূলের সঙ্গে জড়িত আছেন, এই যে চন্দ্রিমা ভট্টাচার্য বাজেটে দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে বললেন ৫০০ টাকা থেকে বাড়িয়ে লক্ষ্মীর ভাণ্ডার ১০০০ টাকায় করা হয়েছে, এবং সেই দিনই বিকেল বেলায় আমাদেরই ঘরের মা বোনরা বেরিয়ে গেলেন উৎসাহের সঙ্গে ওনাকে সম্ভাষণ করার জন্য, ওনাকে সম্বর্ধিত করার জন্য, দিদি ভাই ৫০০ টাকা থেকে বাড়িয়ে আপনাকে অনেক ধন্যবাদ, ১০০০ করে দিয়েছেন। কিন্তু এই চন্দ্রিমা ভট্টাচার্যই সেই দিনকে সেই জনসভায় দাঁড়িয়ে বলছেন, যখন তার পাশে আমার বোনরা যেভাবে আমার পাশে দাঁড়িয়ে আছে, ওনার পাশেও যখন ওই মহিলারা যারা নাকি মুখ্যমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানানোর জন্য তার পাশে দাঁড়িয়েছিলেন, তাদেরকে উনি চ্যানেলের সামনে বলছেন যে এই গোডাউনেই এত, তাহলে অন্য কোথায় কত।
যে চন্দ্রিমা ভট্টাচার্য নাকি বাজেট পড়ছেন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, সেই চন্দ্রিমা ভট্টাচার্য নিজে একজন মহিলা, তিনি একজন মহিলা হয়ে আমাদের মা বোনদেরকে বলছেন গো ডাউন। আপনি বুঝতে পারছেন যে এর শিকড়টা কোথায় গিয়ে পৌঁছেছে? बहुत ही विशिष्ट पर्सन वर्कर हमारे बीच में रोहित मुनिया जी और तृणमूल कांग्रेस के पुलटी ब्लॉक प्रेसिडेंट श्री कंचन राय जी, यहाँ उपस्थित सभी हमारे पार्टी के विशिष्ट लोगों को आज के सरस्वती पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं। या देवी सर्वभूतेषु दैत्यारूपेण संचिता नमस्तस्ये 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 नमो नमः। साथियों, चतुर्थ महोत्सव आज डिसिप्लिन भरत डिफरेंट डिसिप्लिन भरत আসেন বড় বাজার ডেকে নিয়ে আসেন। হ্যাপি অভিষেক সবকো আজ সরস্বতী পূজা কে নিন্দন করতে হুয়ে মানে আজ ইয়ে কহনা চাহতা হুম ব্লক ক্যাড কে দ্বারা যে এক কম্বল বিতরণ কা আয়োজন হুয়া হ্যায় জিসমে সারে গেস্ট सारे लोग उपलब्ध हुए हैं, आए हुए हैं, सबको बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा माहौल में, पूजा के माहौल में हम लोग बिना राजनीति के, बिना भेदभाव के जो लोग भी कम्बल की जिनको जरूरत है उनको हम लोग दे रहे हैं। राजनीति बाद में होगी, पहले लोगों के साथ हम लोगों को जुड़ना रहना है, सामाजिक कार्य में सबसे साथ रहना है, ये बात हम लोग पहले करते हैं। रही बात लोगों के सुख दुख में, हम लोग आप लोगों के साथ हमेशा उपलब्ध रहते हैं और आने वाला समय हमेशा आप लोगों के साथ रहेंगे। और जो लोग भी नेतागण यहाँ उपस्थित हुए हैं, हर आदमी का पोलिटिकल एक माइलेज होता है, रूमिंग का बोले, लेकिन हम लोग आज पोलिटिकल माइलेज के तरफ नहीं जाएंगे, लेकिन आप लोग हम लोग से जुड़ कर रहिए, हम लोग आपके साथ हैं। कई वर्षों से ब्लैक कैट का पूजा नहीं हो रहा था, इस बार बहुत खुशी का माहौल है। खासकर हम लोग लखीयाबाद में जितने भी यंग लड़के हैं, जो लोग भी काफी उत्साह के साथ जो सरस्वती पूजा मनाते हैं, खासकर हम लोगों का सरस्वती पूजा का जो विसर्जन होता था एक टाइम में पूरे भारत के पूरे ट्वेंटी अंचल में एक इतिहास था कि इतने अच्छे ढंग से इतना बड़ा जुलूस इतना बड़ा माहौल के रूप में हम लोग इसका विसर्जन करते थे। अभी लोग याद करते हैं कि ब्लैक कैट का विसर्जन बहुत अच्छा होता है। और एक बात बताना चाहता हूँ कि हम लोगों के बीच पवन बाउरी जो कि ब्लैक कैट का बहुत ही मतलब कहिए कि उसको बनाने में उसको खड़ा करने में उसका बहुत योगदान था। हम लोग पवन के नहीं रहने पर भी हम लोग उसको याद कर रहे हैं और बहुत दुखद प्लीज रुपये से भाग ले रहे हैं। आज कलश की तरफ से प्रोग्राम है इसलिए ज्यादा कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन आज जो ब्लैंकेट कर्मल का जो वितरण का आयोजन किया गया है मां सरस्वती के उपलक्ष्य में आज पूजा के त्यौहार में, उसमें तो विभिन्न जाति विभिन्न कास्ट हमारे जो जरूरतमंद जो माँ बहन है उनके लिए ये किया जा रहा है। और जो यहाँ का काउंसिलर जो है राधा सिंह जी अभिषेक बनर्जी उनका हस्बैंड, ये उनका नेतृत्व में ये सब किया जा रहा है। इस ब्लैंकेट कंबल का वितरण किया जा रहा है, माने प्रेसिडेंट है गौरव बावरी, सेक्रेटरी है रोमन बावरी, अनुराग बावरी, वाइस प्रेसिडेंट है शीतल बावरी, सरोज बावरी, सोजल बावरी। ये इनका क्लब की तरफ से जो योगदान किया गया है या सहयोग किया गया है ये बहुत ही काबिले तारीफ है। ये ऐसा बहुत ही कम मिलता है देखने के लिए। पार्टी में सभी है, क्लब सभी को चलाते हैं, पैसा सभी के पास में है, धन दौलत सभी के पास में है, बुद्धि ज्ञान भी सभी के पास में है, लेकिन गरीब के साथ में कदम मिलाकर के चलने वाला बहुत कम ही देखने मिलता है। उसका मिसाल है हमारे काउंसलर जो हैं
और हमारे एक कोच है जो उनका हस्बैंड भी है, और कंचन दा हमारे ब्लॉक का प्रेसिडेंट है, भगवान दत्ता हमारे यूथ का प्रेसिडेंट है, उनका भी अभी। आज के लिए खबरों में बस इतना ही। अपने आसपास की ताज़ा खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद। आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाएं। हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर। एक बात सभी याद रखें, कचरा जहां तहां ना फेंके। कौन सा कचरा कहां डालना है अच्छी तरह से समझना है। स्वयं जागरूक हो औरों को भी जागरूक करें। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें। सुंदर परिवेश गढ़े, स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है। क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल।